हाउ डेयर यू! खबरदार जो मुझे छूने की कोशिश की! किस हक से तुमने मुझे छुआ? तुम्हारा कोई हक नहीं है मुझ पे। मैं तुम्हारे बगैर जिंदा नहीं रह सकता। Don't touch me. हम किसी दूसरे की अमानत है। नहीं, तुम सिर्फ मेरी हो और किसी की नहीं हो सकती। हम दोनों के बीच अगर कोई आया तो समझो वो मर गया।